ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਫ੍ਰੀ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬੁਲਟਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀਰਭਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਤੇ ਸੀਬੀਆਈ ਨੇ ਕੀਤੀ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਆਮਦਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਕੀਤਾ ਦਰਜ ਅਮਰੀਕਾ ਚ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਖਿਲਾਫ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸਿਕਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਨੇ ਸਿਲੀਕਾਨ ਵੈਲੀ ਚ 27 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਰੋਕ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਕੀਤੀ ਮੰਗ ਸੰਗਠਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਸਮਾਗਮ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹਿੰਸਾ ਭੜਕਾਉਣ ਲਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਰੈਲੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਹੁਦੇ ਦਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵਿਧਾਇਕ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਕਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਲਾਡੋਵਾਲ ਵਿੱਚ 100 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ੇ ਦੇ ਵੀ ਲਾਏ ਇਲਜ਼ਾਮ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ ਦਾ ਸ਼ਗਨ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦਾਂ ਨੂੰ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸ਼ਗਨ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀਰਭਦਰ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸੀਬੀਆਈ ਨੇ ਆਮਦਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੀਬੀਆਈ ਦੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਵੀਰਭਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸ਼ਿਮਲਾ ਅਤੇ ਰਾਮਪੁਰ ਦੇ ਘਰ ਸਮੇਤ 11 ਤੋਂ ਵੱਧ ਟਿਕਾਣਿਆਂ ਤੇ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀਰਭਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਤੇ ਵੀ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਹੋਈ ਜਿਸ ਵਕਤ ਸੀਬੀਆਈ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀਰਭਦਰ ਸਿੰਘ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਵਿਅਸਤ ਸਨ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਇਸ ਰੈਲੀ ਦੌਰਾਨ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਹੁਦੇ ਦਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚਣਗੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆਪ ਦੇ ਕਨਵੀਨਰ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨੇ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਗੁਰਮੀਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਮੁਆਫ਼ੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਹਨ ਡੇਰਾ ਮੁਖੀ ਗੁਰਮੀਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਮੁਆਫ਼ੀ ਦਾ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਬੁਲਾਰੇ ਭਾਈ ਮੋਕਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਲਏ ਗਏ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਸ ਇਕੱਠ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਜਿਸ ਆਦਮੀ ਨੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੇ ਅੱਖਰਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਤਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਅਹੁਦੇ 'ਤੇ ਅਤੇ ਕਿਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਕੀ ਨੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪੰਥਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਇਕੱਠ 27 ਤਰੀਕ ਐਤਵਾਰ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਇਆ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਸਮਾਜਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਔਰ ਸਾਬਕਾ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆਓ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਰੱਖਣ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਥ ਜਿਸ ਤਰਾਸਦੀ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸੁਗੰਭੀਰ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਵਿਧਾਇਕ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਕਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਲਾਡੋਵਾਲ ਨੇੜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ 300 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲੇਗਾ ਫਸਲੀ ਵਿਭਿੰਨਤਾ ਅਤੇ ਬਾਗਬਾਨੀ ਲਈ ਕੰਮ ਹੋਏਗਾ ਪਰ ਬੈਂਸ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਸ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਰਤ ਦਾ ਪਾਲਣ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਕਿ 300 ਏਕੜ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ 400 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਪਰ ਇਸ ਤੇ ਬਾਦਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਹਟਾਇਆ ਜਾਏ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਨਾਲ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਲਈ ਗਈ ਸੀ ਉਹ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਲਾਡੋਵਾਲ ਦੇ ਨੇੜੇ 4 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 300 ਏਕੜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਲਾਟ ਕੀਤੀ ਸੀ
तो परपज ही आ एग्रीमेंट की कापी मैं तुहानू सारयां नू दित्ती आ। उस एग्रीमेंट दीआं शर्तां दे अनुसार 300 एकड़ जमीन दित्ती सी फसली विभिन्नता वास्ते, क्रॉप डिवर्सीफिकेशन वास्ते, बेबी कॉर्न की खेती वास्ते, हॉर्टीकल्चर नू प्रमोट करने वास्ते। इस कारपोरेट घराने के मालक श्री राकेश भारती मित्तल जी, जिहड़े सत्कारयोग डिप्टी सीएम सरदार सुखबीर सिंह बादल के बड़े नज़दीकी साथी के क्लोज फ्रेंड ने, सारिया शर्तां इंटरप्ट कीतियां, एक भी शर्त पूरी नहीं। इस एग्रीमेंट के दर्ज है कि इस जगह के उत्ते कोई परमानेंट उसारी नहीं की जा सकती। तो अज अफसोस है कि इस जगह के उत्ते जिहड़ी किसानी नू प्रमोशन देण वास्ते, फसली विभिन्नता प्रमोट करने वास्ते, तो उत्थे वड्डी पद्धर के उत्ते उसारी करके स्कूल बनाए गए, दफ्तरी ब्लॉक बनाए गए। तो सब तो वड्डी ठगी की है, असीं उह कब्जा वापस लैके ते जिहड़े कम्मां नू इह जगह एग्रीमेंट होया, जिहड़े परपज लई इह जगह दित्ती गई उस परपज वास्ते। पर अज अफसोस है कि असीं केंद्र सरकार नू पंजाब विधानसभा के जरिए मते पास करके भेज रहे हैं कि किसानां दी आर्थिक हालत नू मजबूत करने वास्ते इंश्योरेंस कराओ, किसानां नू कुदरती आफतां दा मुआवजा वधाओ, ते आप असीं किसानां नू दोनों हत्थां नाल लुट्टी जांदे। लोगों सरकारां स्कीमां तो बहुत सारिया शुरू कर दिंदियां ने, पर उन्हां दा लोगों नू किन्ना कु फायदा मिल रहा है इस ते कोई नज़र नहीं रखी जांदी। पंजाब सरकार वालों गरीब कुड़ियां दे ब्याह लई शुरू की गई शगन स्कीम की जमीनी हकीकत की है, आओ जानते हैं। साल 1997 विच पंजाब दी श्रोमणी अकाली दल भाजपा सरकार ने गरीब कुड़ियां दे ब्याह लई शगन स्कीम शुरू की सी। उस वेले 5100 दी राशि इस स्कीम तहत दित्ती जांदी सी। जिहड़े परिवारां दी आमदन सालाना 16000 तो ज्यादा नहीं सी, ओह इस स्कीम दे योग सी। हुण साल 2015 तक आंदे आंदे इस दा दायरा वधाया गया अते अनुसूचित जाति, किसी भी जात दी विधवा कुड़ी अते तलाकशुदा दे दोबारा ब्याह वेले ਇਹ ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸ ਸਕੀਮ ਤਹਿਤ 15000 ਦੀ ਰਾਸ਼ੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸਾਲਾਨਾ ਆਮਦਨ 32790 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸਕੀਮ ਤਾਂ ਲਾਗੂ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸੋਧ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਪਰ ਜ਼ਮੀਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਗਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਊਸ਼ਾ ਅਤੇ ਰਾਜਪਾਲ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ ਦਾ ਫਾਰਮ ਵੀ ਭਰਿਆ, ਰਸੀਦ ਵੀ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈ, ਪਰ ਪੈਸਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਜੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆ ਸਕੀਮ ਦੇ ਫਾਰਮ ਵੀ ਭਰੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਸਕੀਮ ਚੱਲੀ ਹੋਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਗਰੀਬ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਲ ਤੱਕ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁੜੀ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਚੱਕ ਕੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਦੱਸੋ ਖਾਏਗਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ। ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਪਰ ਕੋਈ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਸਾਫ਼ ਹੀ ਕਹਿਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਕੀਮ ਬੰਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਵੀ ਹੁਣ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਬੈਠੋ ਤੁਸੀਂ ਘਰੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ। ਸਰਕਾਰ ਆ ਤਾਂ ਝੂਠੀ ਆ ਜੀ, ਐਵੇਂ ਅਫਵਾਹਾਂ ਫੈਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੀ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਕੀਮ ਚੱਕੋ ਜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਲਈ, ਇੰਨੀ ਸਹੂਲੀਅਤ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕੋਈ ਸਹੂਲੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜੀ ਇੱਥੇ, ਆਹੀ ਆ ਬਸ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੱਥ 'ਚ ਇੱਕ ਖਾਲੀ। ਇਹ ਕਿੱਸਾ ਜਵਾਹਰ ਨਗਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਵਲੈਤੀ ਰਾਮ ਦਾ ਹੈ। ਧੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਏ 5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਪਰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਸ਼ਗਨ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਸਰਕਾਰੀ ਵਿਭਾਗਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਕੱਟਣੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ। 2010 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਸਕੀਮ ਚਾਲੂ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ 15000 ਰੁਪਈਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਆਂਗੇ। ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 21 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਾਰਡ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਹੈਗਾ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਜੀ ਸਾਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਉੱਥੇ ਅਪਣਾਤੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਅਸੀਂ ਚੱਕਰ ਲਾ ਕੇ ਥੱਕ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ 15000 ਦੀ ਸਕੀਮ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ 11 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ, 12 'ਚ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਇਹ ਜੀ ਹੁਣ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚੱਕਰ ਲਾ ਕੇ ਥੱਕ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਕੀਮ ਮਤਲਬ ਕਿ ਚਾਲੂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੋ, ਜਦ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਮਨਸੂਰਾ ਅਤੇ ਬਲਬੀਰ ਕੌਰ ਨੇ 2012 ਵਿੱਚ ਧੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ ਲਈ ਫਾਰਮ ਭਰਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਚੱਕਰ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਥੱਕ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਪਿਤਾ ਸੁਭਾਸ਼ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ 2 ਬੇਟੀਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਅਤੇ
शगन स्कीम का फायदा लेने 2010 विच व्याह वेले दो दो फॉर्म भरे पर हाथ विच शगन हाले तक नहीं पहुंचा। 2012 च व्याह किया असी इसे करके व्याह किया कि सानू 15,000 की स्कीम मिलेगी। असी गेड़े मार मार थक गए, सानू कोई पैसे दे तक लाभ प्राप्ति नहीं हुई। दफ्तर जाने गेड़े लाने साड़ी कोई सुनाई नहीं हो रही। सानू जे स्कीम चलानी सी तो सानू गेड़े क्यों मरवाते हो? जे दे पैसा देना ही नहीं तीन दिन कार्रवाई क्यों करते हो? इतना थक गया गेड़े मार मार के, सानू तो कोई आस नहीं सरकार तो उम्मीद है कि पैसे मिल जाएंगे। बस साड़ी तो यही प्रार्थना जे स्थगन स्कीम चलाई है तो इन्हू लागू करो, नहीं तो इन्हू बंद करो। क्यों लोगों को परेशान करते हो? सानू तो कोई उम्मीद नहीं जी पैसे आन। यह सानू तो परची नाल ही बस गेड़े घदा घदा मारते हैं, उन्ने तो साढ़े पैसे नहीं लगते जिन्हें साढ़े गेड़े बच जाते हैं। ब्याह किया 2012 च, सानू अजे तक पैसे नहीं आए। गेड़े मारते रहने, कहते आ जाएंगे जदवान के दे देवे। 3-4 साल ब्याह हो गया, अजे तक पैसे नहीं दते। तो जिते जाने उत्थे कह देंगे अजे तक पैसे आए नहीं, आए नहीं, आए नहीं, आए नहीं, आए नहीं, बस इदा ही टाल देंगे। की पता देगी कि नहीं, खा जाएंगे पता नहीं की कर दे। तो सानू तो अजे तक दते नहीं, सानू उम्मीद नहीं आ जाएंगे पैसे, हूँ तक तो आए नहीं। जद स्थानक लोक भलाई विभाग तो इन्हों मामलों से प्रतिक्रिया लैण की कोशिश की गई तो उन्हें कुछ भी कहने तो इनकार कर दिता। आ हुण तुहानू दसदे हां कि शगन स्कीम के किन्ने मामले कदों तक पेंडिंग रहे। साल 2009 तो 2011 दौरान 49,000 तो भी ज़्यादा मामले पेंडिंग सन। उत्थे ही 2011 तो 12 के विचकार 11,000 तो ज़्यादा मामले पेंडिंग रहे। 2012 तो 2013 तक 18,000 तो वध मामले पेंडिंग सन। मार्च 2013 तक पूरे पंजाब विच 78,000 तो मामले पेंडिंग रहे। सिर्फ ये परिवार ही नहीं, स्थानक आगू भी मानते हैं कि शगन का पैसा लोगों तक नहीं पहुँच रहा। जो 2012 इलैक्शन हुए थे वो बादल सरकार ने शगन स्कीम 15,000 तो 30,000 का मैनीफेस्टो रखा सीगा। उसनू देख के मैं भी अपने इलाके के कई लोगों के फार्म भरवाए, जिन्हां विचों 20% लोगों के आए, 80% लोगों के शगन स्कीम के फार्म शगन स्कीम उन्होंने मिली नहीं। वह लोग मेरे को रोज़ दिन रात चक्कर मारते हैं। मैं भी उन्होंने कई बार सरकारी अदारे गया वा, पर यही गल कहते हैं कि तुहाडे बैंक के खाते में आऊंगे, पर कोई पैसा नहीं आ रहा। 3-4 साल तो लोग बहुत दुखी ने। जे यह जी स्कीम बादल सरकार ने देनी नहीं तो इन्हों बनाने का की फायदा? ये आंकड़े दसते हैं कि सरकारी स्कीम शुरू तो कर दी जाने पर जिस मकसद अते जिन्ना ले ये शुरू की जाने उन्हें तक इसका फायदा पहुँच रहा है या नहीं, इस ते कोई नज़र नहीं रखी जाती। लुधियाने तो नवीन शर्मा की रिपोर्ट, फ्री मीडिया। सिख कतलेआम मामलों की पैरवी कर रहे सीनियर वकील HS फूलका ने श्री अकाल तख्त साहिब के जथेदार ज्ञानी गुरभजन सिंह एक चिट्ठी लिखी है। इस चिट्ठी में उन्होंने ज्ञानी गुरभजन सिंह गुजारिश की है कि वह सिख कतलेआम मामले में जिहड़ी नानावती कमीशन की रिपोर्ट है उस पर ध्यान देण, आरोपियों सज़ा दवाउण लई केंद्र सरकार तक पहुँच कर। 1984 के सिख कतलेआम के मामले च पीड़ितों के वकील HS फूलका ने श्री अकाल तख्त साहब के जथेदार ज्ञानी गुरभजन सिंह नूं एक चिट्ठी लिख के नानावटी कमीशन की रिपोर्ट के मामले ते दखल देने की मांग की है। HS फूलका ने कहा है कि नानावटी कमीशन की रिपोर्ट च इस घटना का जिक्र है कि कल्याणपुरी स्टेशन च सारे सिखां नूं मार दिता गया सी, अते घर दीआं औरतां नूं पार्क विच बैठण लई मजबूर किया गया सी। रात नूं गुंडे आए अते उत्थे कुड़ियां नूं जबरदस्ती लै गए। रिपोर्ट च यह भी लिखा है कि त्रिलोकपुरी इलाके चों 30 कुड़ियां नूं अगवा करके उन्हां नूं चिल्ला पिंड विच 3 दिन लई रखिया गया। कल्याणपुरी स्टेशन विच 25 सिखां नूं हिरासत विच लिया गया, जिन्हां कोल लाइसेंसधारी बंदूकां सन। उन्हां दीआं बंदूकां जब्त कर लईआं गईआं क्योंकि वह अपने परिवार की भीड़ तों रखिया कर रहे सन। इन्हें सिखां नूं हिरासत विच लैण तों बाद भीड़ ने उन्हां दे घरां ते हमला कर दिता अते पुरुषां दा कतल करन तों बाद औरतां दा शोषण किया। आंकड़ियां मुताबिक कल्याणपुरी पुलिस थाने विच 610 सिख मारे गए सन। रिपोर्ट विच यह भी लिखा गया है कि 25 सिख हिरासत विच ना लए जांदे तां उह पूरे जिले की रक्षा कर सकते सन। पछमी दिल्ली के सुल्तानपुरी इलाके च रहिंदी एक होर कुड़ी की कहानी मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट दर्शाई गई है।
इस कुड़ी का विआह 2 नवंबर 1984 नूं होना सी, पर 1 नवंबर नूं भीड़ ने इन्हां ते हमला कर दिता अते उसदे प्यो भरा चाचा ताया मामे सने पूरे परिवार के 9 लोगों नूं मार दिता गया। इस कुड़ी नूं अगवा करके 3 दिन तक इसका शोषण किया गया। HS फुलका मुताबिक इन्हां सारे मामलों विच एक भी बंदे नूं बलात्कार के जुर्म लई सज़ा नहीं दी गई। HS फुलका ने ज्ञानी गुरबचन सिंह नूं गुजारिश कर इस मामले च दखल देंदे हुए ये मुद्दा केंद्र सरकार कोल चुकण की मांग की है। उन्होंने यह भी कहा कि संसद मैंबरां का एक वफद प्रधानमंत्री नूं मिल के इस मुद्दे नूं चुके अते 1 महीने के अंदर अंदर इस मामले ते प्रभावी कदम चुकिया जाए। 1984 विच होए कतलेआम विच हज़ारा सिखा दा कतल होया सी अते हुणे तक पीड़ित इंसाफ दी उड़ीक कर रहे ने। ब्यूरो रिपोर्ट, फ्री मीडिया। दूजे पासे 1984 सिख कतलेआम मामले विच पीड़ितां नूं अजे तक इंसाफ ना मिलण तो नाराज़ हज़ारा सिखां ने न्यूयॉर्क विच संयुक्त राष्ट्र दे दफ्तर अगे रोस मुजाहरा किया। प्रदर्शनकारियों ने सिख कतलेआम मामले विच इंसाफ की मांग करते हुए पोस्टरां हत्थां विच फड़े हुए सी। इस प्रदर्शन तो पहला इन्हां बैनरां अते पोस्टरां की तैयारी विच बच्चे भी रुझे हुए दिखाई दिते। 1984 सिख कतलेआम दौरान हज़ारां दी गिणती सिखां दा कतल होया सी, पर इस मामले ते पीड़ित हाले तक इंसाफ दा इंतजार कर रहे ने। अमृतसर विच बीजेपी दे मीडिया सकत्तर ते होए हमले दी CPS नवजोत कौर सिद्धू अते अनिल जोशी ने निंदा कीती है। नवजोत सिद्धू ने कहा है कि उन्हां दे कारकुनां ते गोलियां चला के ना तां उन्हां नूं डराया जा सकदा है ते ना ही उन्हां दा काम करन दा तरीका बदलिया जा सकता है। दूजे पासे कैबिनेट मंत्री अनिल जोशी ने भी नवजोत कौर सिद्धू नाल सुर मिलांदे कहा कि वह पंजाब के मुख्यमंत्री नूं अपील करते हैं कि इस तरह दीआं वारदातां नाल कुछ हासिल नहीं होने वाला अते ना ही कोई सियासी पार्टी इस तरह अपना दबदबा रख सकती है। बंदा सच दे रस्ते ते चले ते खुल के बोले ते जे बंदा सोचे कि ओदे नाल मेनू डिप्रेस कर लेंगे या मेरे काम दे जिवें मैं काम करदी हां तरीके च फर्क पै जूगा, बिल्कुल नहीं होएगा। पुलिस दी इस च बहुत इंपोर्टेंट रोल होएगा। लेट्स सी कि CPS नू पुलिस किन्ना प्रोटेक्ट कर सकदी है। जे ओदे बंदियां नू नहीं फड़ सकी तां इहदा मतलब आम बंदे नाल की हाल हुंदा होएगा, क्योंकि उन्होंने डायरेक्टली क्वेश्चन ही पुछिया कि थोड़ी मैडम वापस आ गई है कि नहीं। सो मेरे बारे क्वेश्चन किया है, वह तो एक वैसे सिगा एंड फायर करना ते उतो निकल जाना मेन सेंटर ऑफ द सिटी गुमटाला चौंक ते बहुत वड्डी गो है। ते मेरी तो एको एक गल है सारे नाल कि जिन्हें पंगा लेना मेरे नाल लवे, मेरे बंदियां नाल ना लवे, डायरेक्टली मेरे नाल लवे। ये तो कोई हाले कोई साबित नहीं होया अकाली दल ने गोली चलाई जां किसने कराई है। बाकी ये है भी लॉ एंड आर्डर जिहड़ा वा इहनूं ठीक रखना सब तो प्रायोरिटी होना चाहिए वा। जदों किसी कोई भी जदों इहोजा क्राइम करता किसी भी पार्टी का किसी दल का बंदा जदों उहदे ते कार्रवाई नहीं होंदी उहनां दा हौसला वधदा कि मैनूं ते मैं ते मेरी तो बड़ी पावर आ। इस करके इस तों बाद एक तों बाद दूजी गल हुंदी है ते मैं अपील करूँगा अपने CM साहब नूं डिप्टी CM साहब नूं कि ये जिहड़े इहोजे अंसर आ गुंडा अंसर आ उहनां नूं बिल्कुल नत्थ पाउणी चाहीदी आ। सब तों वड्डी जरूरत जिहड़ी आ लॉ एंड आर्डर ठीक करन दी आ। तो इस तरह का वनडेटा जोड़ा है वा पोलीटल बंद BJP का वा आ फलाना वा दूजा वा तो इनू थोक दिए ये भावना जी खत्म करनी। अमेरिका स्थित सिख संगठन सिख फॉर जस्टिस ने कैलीफोर्निया की अदालत में पटीशन दर्ज करके सिलिकॉन वैली 27 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समागम उत्ते रोक लगाने की मांग की है। सिख फॉर जस्टिस ने पटीशन दर्ज कराने का दावा किया है कि समागम का इस्तेमाल हिंसा नूं भड़काउण अते खास करके जबरी धर्म परिवर्तन दे रूप विच होएगा। इस तों बाद कैलिफोर्निया दी अदालत ने मैगा इवेंट सेंट जोस अरेना मैनेजमेंट अते इंडो अमेरिकन कम्युनिटी ऑफ वेस्ट कोस्ट नूं समन जारी कर लिखती जवाब मंगिया है। सिख्स फॉर जस्टिस ने माइकल मसीह अते हाशिम अली दे आधार उत्ते केस दर्ज करवाया है। इस तों पहलां वी सिख्स फॉर जस्टिस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, साबका प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, कांग्रेस प्रधान सोनिया गांधी, पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल खिलाफ वक-वक मामलों में केस दर्ज करवा चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को संयुक्त राष्ट्र की 70वीं आम सभा में संबोधन दौरान कहा कि सुरक्षा परिषद और संयुक्त राष्ट्र में सुधारा की लोड़ है, जिस नाल इस संस्था की भरोसेयोग्यता और सार्थकता बरकरार रहे। उन्होंने अपने हिंदी विच दित्ते भाषण दौरान संस्कृत विच कई श्लोक भी उचारे।
प्रधानमंत्री ने कहा कि गरीबी नूं दूर करना भारत दा मुख्य एजेंडा है अते उह सारी दुनिया नूं गरीबी मुक्त करन दा सुपना देख रहा है। इस नूं पूरा करन लई उहनां दी सरकार सिख्या अते हुनर देण दा मिशन चला रही है। मोदी ने भाषण की शुरुआत राष्ट्रपिता महात्मा गांधी दे उस विचार नाल कीती जिस विच उहनां ने कहा सी कि सारे उस दुनिया लई भी चिंता करन जिस नूं हाले देखिया नहीं जा रहा। पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा कौंसिल शिकायत की है कि भारत की योजना कंट्रोल रेखा से कंध बनाने की है अते वो इस ढंग नाल इस नूं कथित तौर पर पक्की कौमांतरी सरहद विच तब्दील करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान के इस कदम से भारत ने सख्त प्रतिक्रिया जताते हुए कहा कि वह ढुकवें समय से इसका जवाब देगा। भारत ने कहा कि पाकिस्तान वालों सुरक्षा कौंसिल नूं दिए गए पत्रां विचों एक पत्र हिजबुल मुजाहिदीन के मुखी सैयद सलाहुद्दीन दे बयान ते आधारित है। भारत इस दा सही समय ते जवाब देगा। पंजाब दे साबका मुख्यमंत्री अते संसद मैंबर कैप्टन अमरिंदर सिंह यूके पहुंचे हुए ने। कैप्टन अमरिंदर सिंह अपने नज़दीकी दोस्त अते विधायक केवल सिंह ढिल्लों दे पारिवारिक समागम में शामिल होने लई यूके पहुंचे हैं। वो इंडियन ओवरसीज कांग्रेस यूके वालों करवाई जाने वाली कन्वेंशन विच भी हिस्सा लैणगे। कैप्टन अमरिंदर सिंह दे सन्मान विच लेस्टर विखे होने वाले स्वागती समारोह दीआं तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। पंजाबी गायक केएस मक्खन दे सहयोगी रहे हरदेव सिंह सहोता और सोनी नूं कैनेडा दे सूबे ब्रिटिश कोलंबिया दी एक अदालत ने ड्रग तस्करी दे दोष हेठ 6 साल दी सज़ा सुनाई है। जलंधर के हरदेव सिंह सहोता और सोनी नूं वैंकूवर हवाई अड्डे तो कस्टम विभाग ने अप्रैल 2010 विच 2 किलो हैरोइन समेत फड़िया सी जदों वह भारत तो कैनेडा आ रहा सी। हरदेव केएस मक्खन नाल इलैक्ट्रीशियन वजो काम करता सी। हरदेव सहोता कैनेडा दा नागरिक नहीं इसलिए 2/3 सज़ा कट्टण तो बाद उसनूं भारत वापस भेज दिता जाएगा। बर्मिंघम विखे 16 मार्च नूं कैंट इलाके च पंजाबी मूल दे पब मालिक उत्ते एक गोरे ने हमला कर दिता सी जिस विच गंभीर तौर पर जख्मी हो गया सी। हमला करन वाले इस व्यक्ति नूं हुण 2.5 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। मार्क प्रिंस ने बीयर का एक कैन तोड़ के जसविंदर सिंह थांदी ते वार किया सी। इस हमले दौरान थांदी ते कई सट्टा लगिया सन। पाकिस्तान के शहर अहमदाबाद के इतिहासिक गुरद्वारा साहब तो बाबे नानक की चक्की चोरी हो गई है जो कि इंग्लैंड पहुंचने का शक है। ये उही चक्की है जो बाबर ने गुरु नानक देव जी नूं जेल विच दित्ती सी। इतिहास अनुसार ये चक्की अपने आप चलती सी। इस चक्की दे चोरी होण संबंधी पाकिस्तान दे पहले सिख पुलिस अफसर गुलाब सिंह वालों बीते दिन रिपोर्ट दर्ज करवाई गई। क्या यह भी जा रहा है कि ये चक्की ब्रिटेन विच पहुँच गई है। पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के इंटरनेशनल सलाहकार मनमोहन सिंह खालसा ने कहा है कि सन 2000 विच एक गुरुद्वारा साहब पूरी तरह ढह ढेरी हो चुकिया सी जिस दी मुड़ उसारी की गई सी। उस वेले भी चक्की उत्थे मौजूद नहीं सी जिस करके एक कहना मुश्किल है कि ये चक्की कित्थे है। पर उन्हें अपील की है कि जे कोई सिख इस संबंधी जानता है तो सिखां दे इस अणमुल्ले खजाने नू कौम नू सौंप देवे। अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा दी सलाहकार कौंसिल विच 3 भारतीय अमेरिकियों नू शामिल किया गया है। इन्हां विचों एक सिख जसजीत सिंह भी शामिल है। प्रीति बंसल निपुन मेहता अते जसजीत सिंह अते 14 होरां नू मनोनीत करदिआं ओबामा ने उम्मीद जताई कि तिन्ने अमेरिकी जनता की सेवा करनगे। जसजीत सिंह सिख अमेरिकन लीगल डिफेंस एंड एजुकेशन फंड के कार्यकारी निर्देशक हैं। इस अहुदे ते ओह 2012 तो हन। उन्हां इलिनोइस यूनिवर्सिटी विखे सिख स्टूडेंट्स एसोसीएशन की भी स्थापना की सी अते 2000 तो 2002 तक इस दे प्रधान रहे सन। FMI खबरां च फिलहाल इन्ना ही। इजाजत दिओ, धन्नवाद। इस तो पहलों कि मैं फ्री मीडिया इनिशिएटिव की गल करां, मैं तुहानू थोड़ा पिछे लैके जाना चाहुंदा हाँ। कई बार विरोध जताउण अते चिट्ठी पत्र तो बाद अखीर न्यूज़ चैनल नू फरवरी 2011 च पंजाब दे केवल नैटवर्क तो हटा दिता गया।
कानूनी फैसलों के बावजूद चैनल नूं पंजाब च केबल नैटवर्क ते नहीं चलन दिता गया। जिवें कि हर कोई जानता है कि केबल काटल उत्ते एक ताकतवर सियासी घराने का असर है जो न्यूज़ अते एंटरटेनमेंट चैनल भी चलाउंदे ने। यह दो साल पहलों की गल है, हुण मैं वापस आ गया एक वक्रे रूप च जिसनू चुप नहीं किया जा सकता। फ्री मीडिया इनिशिएटिव तुहानू खबरां दे उस पार ले जाएगा यूट्यूब पर। इस तब्दीली इस कोशिश का हिस्सा बनो साढ़े नाल फ्री मीडिया इनिशिएटिव दे नाल।